जब भी बच्चों को कोल्ड कफ या चेस्ट कंजेशन होता है, सो ट्राई दिस इजी होम रेमेडी. For that you have to take mustard seeds oil, then add 1 teaspoon अजवाइन एंड उसमें आपको 2 garlic cloves ऐड करने हैं इन क्रश्ड फॉर्म. आफ्टर दैट लो फ्लेम पे धीरे धीरे हीट करें एंड गार्लिक सिर्फ हल्का ब्राउन हो, उसको जलाना नहीं है. देन टर्न ऑफ द फ्लेम, कूल इट डाउन एंड ऑयल को स्ट्रेन करें. देन अप्लाई दिस ऑयल ऑन द चेस्ट, बैक एंड फीट ऑफ द किड्स बिफोर बेड.